रश्मि रथी के पहले भाग में आपने सुना भगवान कृष्ण शांति दूत बनकर हस्तिनापुर को आए। उन्होंने दुर्योधन को प्रस्ताव दिया कि सिर्फ 5 गांव पांडवों को दे दो, युद्ध की कोई आवश्यकता है ही नहीं। दुर्योधन ने अपने अहंकार में वो प्रस्ताव भी ठुकरा दिया। अब युद्ध होना निश्चित हो चुका था। तीसरे सर्ग के इस दूसरे भाग में आप सुनेंगे कि श्री कृष्ण निराश होकर वापस लौट रहे हैं। कर्ण उनको विदा करने कुछ दूर उनके साथ आते हैं। कृष्ण कर्ण से कहते हैं कि संसार को इस प्रलयंकारी युद्ध से बचाना अब सिर्फ तुम्हारे हाथ में है। दुर्योधन तुम्हारे ही बल पर यह युद्ध लड़ने वाला है। यदि तुम उसे छोड़कर अपने वास्तविक परिवार के साथ आ जाओ तो दुर्योधन की हिम्मत टूट जाएगी और वो युद्ध का विचार त्याग देगा। वास्तविक परिवार यानी मां कुंती और भाई पांडव। कौरवों के लिए तुम सिर्फ योद्धा हो, लेकिन पांडवों के लिए तुम बड़े भाई हो, पूज्य हो। पूरा राज्य तुम्हारा और तुम एक छत्र राजा। इस प्रस्ताव के जवाब में कर्ण जो कहता है उसी का जो वर्णन है, उसी का जो चित्रण है, उसी पंक्तियों को जो रामधारी सिंह दिनकर जी ने जो लिखा है, उसी को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। तो ये इस प्रकार से हैं पंक्तियां। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली। शीतल समकी टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब कोई शेष नहीं उपाय। हो विवश हमें धनु भरना है, क्षत्रिय समूह को मरना। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी दुर्योधन कौरव को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधू पैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर सोनित की तृप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्सन विषण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, तो शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने। तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे ही बल की आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुंची का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, या प्रेम वसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहा मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, चल होकर संग अभी मेरे। हैं जहाँ 5 भ्राता तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे। हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समूह उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्माचित चमर डुलाएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आह क्या दृश्य सुगम होगा, आनंद चमत्कार जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप को जानेंगे। कोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे। तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यस मुकुट मान सिंहासन को, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके, कौरव को तज रण रोक सके। भूखा हर हावी सोख सके, सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ।
क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर वही कथा भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का करता हूँ उनमें यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल। निज तन से जो जिसको निकाल धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी वह नारी। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नारी नहीं कुल पाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भव मुझ पर तनी रही। कन्या व रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख विलीन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, तब कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पाँच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। पाँच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुख के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर स्त्रियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पूर्ण चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित स्नेह ना दर्शाता था, वैसे व्यंग्य सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमा वान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को कृत देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते यह सत्य सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सुन है सच है मेरी है आस उसे, सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय, संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया।
कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा समाज मुझ पर थूकेगा। तय त्याग तप त्यागशील जप योगदान, तप त्यागशील जप योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान, लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य, सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न जाते कभी वन को, लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कूल किनारा है, ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, ये सब सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका, अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खोते और खाते। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र, पुरखों का धर, अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं, कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने उसको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया, अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की वाह रही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने, उस पर वार न चलने दूंगा, कैसे कुठार न चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। नित्यता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तौल सकता है धन। धरती की तो क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुलपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला। चाहिए मुझे क्या और भला, सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना बस भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल रण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराज जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अल्पल्यहास, अत्यल्पहास, कुछ चाक चित्त कुछ पल विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं कंचन लुटाने को। लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं। दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ नासूत होते हैं, कंचन पर कभी न सोते हैं। रहता हुआ कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानवता होता निज तय छीड़। सत्ता किरीट मणिभय आसन करते, मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हो हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, न भले बने सुमधुर कोमल। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतप अधड़ में जिए बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता,
विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावतों में, पीते सो वार प्रपातों में, सारा आकाश अनय जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फड़िबंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षराज, सिर पर चाहिए ना मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर, ना सकता किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना मुझको, रणखेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है, रहकर भुजा फड़कती है, बिजली की नसें कड़कती हैं। चाहता मैं तुरंत कूद पड़ूं, जीतों की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब शेर नहीं कीजिए केशव, धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संग्राम ज्योति कुछ पाएगा, पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन, मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे भी हो इसे छिपा रहिए। वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझको देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव किंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे, सार के चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे, रण से राधेय उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया, बोले के वीर सत बार धन्य, तुझ सा न मित्र कोई अनन्य, तू कुलपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महा।